हाय गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल अवनीमीत किचन में। तो गाइस आज हम बनाएंगे झारखंड की बहुत ही मशहूर रेसिपी धुसका, जो कि बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बना के तैयार करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप अरवा चावल लिया है। तो अब हम इसको ले लेंगे मिक्सिंग बाउल में और इसी कप से हम आधा कप चना दाल और आधा कप उड़द की दाल भी ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधे कप चना दाल को डाल दिया है और उड़द दाल को भी ले लिया है। इन सबको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और इसको हम 3 से 4 बार धो के अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको पानी डाल के अच्छी तरीके से धो के साफ़ कर लिया है। अब हम इसको 4 से 5 घंटा के लिए भिगो देंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी को डाल दिया है। अब इसको मैं आपको 5 घंटे के बाद दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे 5 घंटा हो चुका है और हमारा दाल चावल बहुत ही अच्छी तरीके से फूल के तैयार हो गया है। तो अब हम इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसका पानी अच्छी तरीके से निकाल लिया है। अब हम इसको मिक्सर जार में डाल देंगे और इसको हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल चावल को डाल दिया है और 2 चम्मच पानी को भी डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से एकदम बारीक पेस्ट बना के इसका तैयार कर लिया है। तो अब हम इसको बाउल में ले लेंगे और इसी तरीके से सारे दाल चावल को हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो देखिए जो बचा था दाल चावल उसको मैंने मिक्सर जार में डाल दिया है और अब हम इसी में डाल देंगे 1 चम्मच जीरा, 10 से 12 इसमें हम काली मिर्च को भी डाल देंगे, 5-7 लहसुन की कलियां डाल देंगे और 5 हरी मिर्च, अपने स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा-सा हरा धनिया डाल के 2 चम्मच पानी डाल के इसको हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को डाल दिया है। अब हम इसको भी पीस के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये भी पीस चुका है। तो अब हम इसको उसी बाउल में डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा-सा हल्दी पाउडर और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करके 1 घंटे के लिए हम इसको साइड में रख देंगे और इसके लिए हम चटनी भी बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर को भी डाल दिया है। अब इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस इस तरीके से बहुत ही आसानी से तो उसका बन के तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए यहाँ पे हमारा बैटर बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको साइड में कर लेंगे और इसके लिए हम चटनी भी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है मिक्सर जार, इसमें हम डाल देंगे हरा कटा धनिया और इसमें हम 2 से 3 हरी मिर्च को भी डाल देंगे, थोड़ा-सा अदरक डाल देंगे और 3-4 लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और यहाँ पे मैंने 2 चम्मच भुनी हुई मूँगफली ली है, 2 चम्मच दही को भी डाल देंगे और थोड़ा-सा पानी डाल के इसका हम चटनी बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। अब हम ले लेते हैं इसको एक बाउल में। तो गाइस देखिए यहाँ पे 1 घंटा हो चुका है और हमारा बैटर भी बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो गया है और गैस पे मैंने चढ़ा दिया है कढ़ाई। तेल गरम हो चुका है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा बैटर को डाल के हम धुसका बना के तैयार कर लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया है। एक साइड से जब सिक जाएगा तो इसको हम पलट देंगे और इसी तरीके से इसको अलट-पलट करके दोनों साइड से हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे और इसको हम तैयार कर लेंगे। तो गाइस अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने इसको अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से फ्राई करके तैयार कर लिया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम दूसरे को भी बना के तैयार कर लेंगे। देखिए ये भी एक साइड से सिक चुका है तो इसको मैंने दूसरे साइड पलट दिया है और दोनों साइड से अलट-पलट करके हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो गाइस जब भी आपका कुछ तीखा चटपटा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से दाल-चावल से बहुत ही टेस्टी धुसका बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही झटपट से बन के तैयार भी हो जाता है। देखिए यहाँ पे मैंने सारे को बना के तैयार कर लिया है। तो आप इसको आलू चना की सब्ज़ी के साथ खाएँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पे मैंने धनिया मूँगफली की चटनी बनाई है।
इससे भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पे कितने फूले-फूले हमारे धुसका बन के तैयार हुए हैं। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि अंदर से भी कितने अच्छे से पके हैं। देखिए एकदम जालीदार और टेस्टी धुसका बन के तैयार हुए हैं। तो आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।